ओके गाइस, ध्यान दीजिए, अगर आपको कोई इस तरह से पिस्तौल अगर पीछे से लगा है, सबसे पहले आपको हैंडअप करना है ताकि उसको सामने वाला जो पीछे वाला जो बंदा है वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाए, ताकि आपको उतना वक्त मिले उसको मूवमेंट करके उसको अपने कंट्रोल में लेने के लिए। ओके, नाउ सबसे पहले आपको हैंड, अगर आपको लग रहा है किसी ने वेपन लगाया पीछे, हैंड ऊपर किया, हैंड ऊपर करने के बाद यहीं से आपको इस साइड से इस तरह से ये हैंड मूवमेंट सबसे पहले उसको साइड में करना है। साइड में करने के बाद यहीं से आपके दूसरे हैंड से ये पकड़ना है, यहीं से इसको इसके बीच को टर्न करके इस तरह से फॉलो कर देना है।